नमस्कार और स्वागत है आपका। मेरा नाम है आभा। आज का जो प्रोग्राम है, आज खाने में क्या है वो अभी हम देखेंगे। और जो हमें आज सिखाने वाली है आपकी सखी, आपकी सहेली अर्चना आरते जी। अर्चना ताई का स्वागत करते हैं हम। नमस्कार अर्चना ताई। नमस्ते नमस्ते नमस्ते। तो चलो आज की जो रेसिपी है उसकी ओर बढ़ते हैं। Yes, क्या है अर्चना ताई आज खाने की में? रेसिपी है बिरयानी। Wow. लेकिन बिरयानी में भी थोड़ा ट्विस्ट है क्योंकि मैं ये लीफी वेजिटेबल की बिरयानी बनाने वाली हूँ। बिरयानी विथ रायता, बीटरूट का रायता करेंगे हम। 1 कप गोल्डन हार्वेस्ट का बासमती चावल, 1 टेबलस्पून गोल्डन हार्वेस्ट अक्खा गरम मसाला, हाफ कप मेथी, हाफ कप शेपू, हाफ कप लाल माठ, 1 कप हरे मटर, 8 से 10 कड़ी पत्ता, 1 टेबलस्पून मिक्स मसाला, 1 टेबलस्पून बिरयानी मसाला, 2 टेबलस्पून फ्रेश एंड प्योर तेल, गोल्डन हार्वेस्ट नमक स्वादानुसार और पानी चावल पकाने के लिए। फॉर ग्राइंडिंग 2 प्याज, 1 टेबलस्पून लहसुन, हाफ टेबलस्पून अदरक, हाफ इंच नहीं तो 1 इंच लेंगे तो भी चलेगा। फिर 4 हरी मिर्च लेनी है और 2 टमाटर। फॉर लेयरिंग गार्निशिंग फ्राइड प्याज, पुदीना के पत्ते, कार्मिक के फ्राइड काजू और फ्राइड आलू। फॉर रायता 1 बीटरूट बॉईल किया हुआ, 1 कप फ्रेश दही, 2 हरी मिर्च, गोल्डन हार्वेस्ट नमक स्वादानुसार, 1 टेबलस्पून धनिया पत्ता और 1 टीस्पून गोल्डन हार्वेस्ट की शक्कर चीनी लेनी है हमें। ओके, परफेक्ट। तो क्या करना है कि अगर 1 कप अपना राइस है, चावल है, तो उसमें जाएगा 4 कप पानी। ओके। फिर इसमें जाएगा नमक, 1 टेबलस्पून लिया है मैंने नमक, थोड़ा सा तेज पत्ता, दालचीनी डालेंगे, थोड़ी सी लौंग डालेंगे और काली मिर्च डालेंगे। ओके। तो यहाँ पे हमने डाल दिया है खड़ा मसाला। अब इसे अच्छी तरह से बॉईल होने देना है। हम प्याज काट लेते हैं और ये हम मिक्सर में ब्लेंड करने वाले हैं। मिक्सर में ग्राइंड करेंगे और 2 टमाटर ले लेंगे यहाँ पे, थोड़ा सा अदरक, इसको भी काट लेते हैं और थोड़ी लहसुन की कलियां और हरी मिर्च डालेंगे 2 और अब इसे ग्राइंड कर लेंगे। पानी डालने की जरूरत नहीं है कि टोमेटो है। ओके, ग्राइंड हो चुका है और पानी उबल चुका है बराबर। तो अब इसमें डाल देते हैं, राइस डाल देते हैं। ओके। अब हम करेंगे ग्रेवी। अब हम इसमें पहले डालेंगे तेल, 4 टेबलस्पून तेल लेते हैं। पहले हम क्या करेंगे, कड़ी पत्ता डाल देंगे। अब ये जो मसाला है वो इसमें जाएगा। ओके। तेल गरम हो चुका है। अब इसमें जाएगा स्वादानुसार नमक। अच्छा, अब हम इस पे क्या करते हैं, इसमें सब वेजिटेबल्स है वो डाल देते हैं। सेबू को डाल देंगे पहला। ओके। अच्छी तरह से हेल्प किया है। ओके। लाल मार्च डाल देते हैं। इसमें मटर डाल देते हैं और ये मैं स्टर कर लेती हूँ। इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है। आधा कप पानी डालना है इसमें। ओके। अब इसमें जाएगा मिक्स मसाला और बिरयानी मसाला। अच्छी तरह से उसे पकने देना है। अभी ये ऑलमोस्ट हो गया, हमें अब गैस बंद कर देते हैं और क्या करते हैं, लेयरिंग कर लेते हैं। ओके। चलो अभी हम क्या करते हैं, थोड़ा सा 1 टेबलस्पून नीचे ऑयल डाल देते हैं यहाँ पे, ऐसा थोड़ा सा हल्का सा। इसको थोड़ा सा ग्रेवी डाल देंगे। तो क्या करना है, ये जो राइस है ये थोड़ा डाल देते हैं। ओके। और इसमें राइस डाल देते हैं। ओके। देखो अभी इसके ऊपर थोड़ा सा गोल्डन, ये जो ब्राउन किया हुआ ये गोल्डन ब्राउन ऑनियन है वो डाल दिया। इसको बरिस्ता कहते हैं। अभी इसमें मैंने नींबू का रस डाल दिया है। अब ये ऊपर से पूरा ग्रेवी डाल देंगे। ओके। तो ये जाएगा यहाँ पे ग्रेवी पूरा ऊपर से हमारा जाएगा। एक लेयर हो गया है। ये एक लेयर हो गया, ये सेकंड लेयर है। ये जो बाकी का चावल है ये अभी उसके ऊपर डाल देते हैं।
और इसको चालू करना है, गैस को स्लो करना है और उसके ऊपर एक लीड रख देना है। बीट को मैंने बॉईल करके दिया है, Okay. उसका छिलका निकाला है, Okay. उसको अभी बारीक हम कटिंग कर लेंगे अच्छी तरह से। नमक स्वादानुसार, बस। ओके, चीनी चाहिए मुझे, चीनी चीनी। इसमें है ना चीनी, डेफिनेटली। आधा चम्मच, आधा, ज़्यादा मीठा नहीं बनाना है। और ये पहले इसमें डाल देते हैं। ये डाल अब लेते हैं ग्रीन चिली, इसमें अभी मिर्ची डाल दी है। अभी हम इसमें जाएगा धनिया पत्ता, ये देख अच्छी तरह से स्टीम आ गई है। इसके लिए उसको अच्छी तरह से प्रेस करके नहीं रखना है। इसमें जाएगी चटनी, फिर एक कचुम्बर ले लेंगे थोड़ा सा। बीटरूट का जो रायता था वो तैयार है और ये हम डाल रहे हैं उसमें अचार। कैसा लग रहा वाओ, है? Yes. ये हमारा जो है बिरयानी और रायता वो बन चुका है। हम तो अभी जाते हैं और बाय कहते हैं। गुड तो बाय, नमस्कार, नमस्कार, Goodbye. नमस्ते, थैंक यू वेरी मच।